सब्सक्राइब करें हमारे जीके इंस्टीट्यूट यूट्यूब चैनल को, साथ ही बेल आइकन दबाएं जिससे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती है। नमस्कार दोस्तों, जीके इंस्टीट्यूट के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपको स्वागत है। आज हमारे पास सैमसंग कंपनी का 24 इंच का एक एलईडी टीवी आया है जिसका मॉडल नंबर और बाकी डिटेल आप साइड में देख सकते हैं। बेसिकली इसके अंदर प्रॉब्लम ऑडियो की है, यानी स्पीकर इसके काम नहीं कर रहे हैं, आवाज़ नहीं आ रही है। तो चलिए इसको मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, फिर इसको हम लोग ओपन करेंगे और बताएंगे आपको स्टेप बाय स्टेप इसे कैसे रिपेयर करना होता है। यदि पहली बार आप हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाएं जिससे लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहे। चलिए दिखाते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर जो है ग्राफिक्स तो आ चुका है और वॉल्यूम भी हमने 100 कर दिया है और म्यूट का कोई सिंबल भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर ऑडियो नहीं आ रहा है। चलिए इसे हम लोग ओपन करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले पावर डिस्कनेक्ट करेंगे। चलिए बैक कवर को हम लोग साइड से रख देते हैं और जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये इसके स्पीकर लगे हुए हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग स्पीकरों को ही चेक करेंगे मल्टीमीटर की सहायता से क्या कंडीशन है। उससे पहले हम लोग थोड़ा सा इसको बेसिक क्लीन कर लेते हैं, इससे हमें काम करने में थोड़ी आसानी रहेगी। तो स्पीकर वायर को डिस्कनेक्ट करेंगे, मल्टीमीटर को बजर रेंज पर रखेंगे और आपको स्पीकर चेक करना है। देखिए ये ठीक है और ये भी ठीक है। चलिए एक बार आईसी को हम लोग थोड़ा गौर से देखते हैं कि वहाँ कोई शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं है, कुछ बर्न तो नहीं है। देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा कार्बन दिखाई दे रहा है। इसको हम लोग प्रॉपर क्लीन करते हैं और फिर हम चेक करते हैं कि ऑडियो आईसी को जो सप्लाई मिलनी चाहिए वो मिल रही है या नहीं मिल रही है, और ऑडियो आईसी ओवरहीट तो नहीं हो रही है। चलो कनेक्टर को हम लोग लगा देते हैं और हम चेक करेंगे कि ऑडियो ओवरहीट तो नहीं हो रहा है, ऑडियो ठीक है। मल्टीमीटर को 20 वोल्ट डीसी रेंज पे रखेंगे और चेक करते हैं। देखिए 12 वोल्ट ऑडियो को परफेक्टली मिल रहे हैं, तो ऑडियो को सप्लाई मिल रही है। अब नेक्स्ट स्टेप बताते हैं आपको क्या करना है। तो जैसे कि आपने देखा ये वाले पीएफ पे आपको 12 वोल्ट मिल रहे हैं, यानी हमारी ऑडियो आईसी की सप्लाई मिल रही है। तो हमारा नेक्स्ट स्टेप ये है कि यहाँ पर देखिए आप ये कॉइल लगी हुई हैं, ये सभी कॉइल आपको चेक करनी है। उससे पहले क्या करना है, आपको जो कनेक्टर है उसको निकाल लेना है, नहीं तो स्पीकर की ओम्स जो हैं दोबारा रिटर्न आपको आ सकती हैं। तो इसे हम लोग डिस्कनेक्ट करेंगे। उसके बाद हम लोग सभी कॉइल को चेक करते हैं तो इसमें ओपन तो नहीं हो गई है। मल्टीमीटर बजर रेंज पर रखेंगे, चेक करते हैं। देखिए आप ये ठीक है, ये ठीक है, ठीक है, ठीक है। इसको चेक करते हैं, ठीक है, ठीक है, ये भी ठीक है, और इसको चेक करते हैं हम, ये भी ठीक है। तो यहाँ आपको कॉइल भी ठीक है, सप्लाई भी ठीक है। तो जैसे कि हमने स्टार्टिंग देखा था, हमें यहाँ थोड़ा कार्बन दिखाई दिया था, तो हमने इसको जो है क्लीन कर दिया। लेकिन इसमें भी आपने अधिकतर देखा होगा इस तरह की जो आईसी होती है जिनमें गैप बहुत कम होता है, तो इसमें क्या है मॉइस्चर की वजह से ड्राई सोल्डिंग हो जाती है। तो इस कंडीशन में हमें क्या करना है, थोड़ा सा स्पेस लगाएंगे हम यहाँ पर और इसको हीट करेंगे, फिर चेक करेंगे हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं होती है। अगर हमारी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो फिर हमें इस आईसी को रिप्लेस करना होगा। तो सेम किसी भी स्क्रैप बोर्ड से हम लोग इस आईसी को रिप्लेस कर देंगे। इसका नंबर भी आप पढ़ पा रहे हैं NTP7414 है। तो चलिए इसको एक बार हम लोग ट्राई सोल्ड करते हैं और देखते हैं हमारी प्रॉब्लम ठीक होती है नहीं होती है। तो सबसे पहले आप लोग अच्छी क्वालिटी का एक पेस्ट आप यहाँ अप्लाई कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से, ना आपको कम पेस्ट लगाना है ना ज़्यादा लगाना है। और एक चीज़ और आपको गौर करनी है, आपकी जो SMD है आप देख लीजिए, मैं आपको टेम्परेचर भी बता देता हूँ। 360 पे आपको टेम्परेचर रखना है, एयर जो है आपको 3 पे रखनी है। और इसको आप इस तरीके से बिल्कुल स्ट्रेट गन को रखेंगे और इस तरीके से आपको इसको हीट करना होगा। जब तक आपको हीट करना है जब तक इसमें से आपको हल्का सा स्मोक दिखाई ना दे, धुआं दिखाई ना दे। देखिए देख पा रहे हैं आप, शायद इसमें से धुआं निकल रहा है। तो ये ड्राई सोल्ड हमारी आईसी हो चुकी है। और साथ ही पूरे सेक्शन को भी आप हल्का हल्का हीट कर दें। आप देख सकते हैं किस तरीके से हमने काम किया है। साइड से जितनी भी पिनें आपको दिख रही हैं इन सभी का सोल्डर जो है आपको चमकदार दिखाई देना चाहिए, जिससे आपकी ड्राई सोल्डिंग प्रॉपर ठीक हो जाए। तो अब इसको हम लोग क्लीनर की सहायता से क्लीन करेंगे, ठंडा होने देंगे प्रॉपर, और फिर चेक करते हैं हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं होती है। तो आप लोग इस तरीके से क्लीनर इस पर अप्लाई कर लेंगे और प्रॉपर इसकी क्लीनिंग
कर लेंगे, कोई पॉइंट शॉर्ट नहीं होना चाहिए। जैसे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, आप देखिए आईसी को कितना अच्छा हमने क्लीनिंग कर लिया है और सारे पॉइंट हमारे प्रॉपर क्लियर हैं, आप देख सकते हैं। चलिए इसको हम लोग एक बार पैक करके चेक करते हैं कि क्या कंडीशन है। कनेक्टर आप प्रॉपर लगा लेंगे और ये हमने वीडियो के लिए लगाया हुआ है, इसको वीडियो इनपुट कराने के लिए। चलिए तो एक बार हम लोग पावर इन करते हैं, देखते हैं क्या कंडीशन है। पावर इन कर दीजिए। देखिए स्टैंड बाई से सेट रिलीज़ हो चुका है और आप देख सकते हैं ऑडियो इसमें जो स्टार्टिंग साउंड है वो आ चुका है और शायद हमारी प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है। तो एक बार हम लोग प्रॉपर ऑडियो प्ले करके देख लेंगे। नमस्कार दोस्तों, यदि आप एक सीआरटी टेक्नीशियन हैं, तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रॉपर ऑडियो आ चुका है और ये सेट हमारा ठीक हो चुका है। तो जैसे कि आपने देखा किस प्रकार इस एलईडी टीवी को हमने ठीक किया। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाएं जिससे लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहें। यदि आप हमसे ऑनलाइन या ऑफलाइन ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो नीचे दिए नंबर पर कॉल करके आप ट्रेनिंग की जानकारी ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।